Krishna. So today we are discussing ankle sprain. Ankle sprain में क्या होता है, हमारा 90% पेशेंट को ATFL स्प्रेन होता है. ATFL स्प्रेन एंटीरियर टेलोफिबुलर लिगामेंट्स, जिसमें क्या होता है कि हमारा टेलस बोन डिसफंक्शन हो जाता है. तो टेलस बोन डिसफंक्शन को कैसे एडजस्ट करते हैं वो आज मैं आपको दिखाता हूँ और हम उसको एडजस्ट करेंगे. सो आई विल शो यू टेलस बोन हाउ टू एडजस्ट. इसमें बेसिकली क्या होता है, टेलस बोन एंटीरोलैटरल शिफ्टेड हो जाता है. सो हम इस टेलस बोन को पोस्टीरियर मीडियली एडजस्ट करेंगे, राइट. ओके फाइन, थैंक यू. तो हम जानेंगे कि पेशेंट का पेन कैसा है. हाउस ऑफ पेन? सर अब अच्छा है पहले से. तो अभी चलने में कैसा लग रहा है आपको? सर अभी तो बेटर है, 3-4 दिन से जो है अच्छा लग रहा है. यू आर एबल टू वॉक प्रॉपर्ली? चल नहीं पा रहा हूँ, मुझे कुछ प्रॉब्लम